एडुल्सा। अडुल्सा सुना है, अडूसी। कफ सिरप में आता है, लाइक एलोपैथिक कफ सिरप जो हम लोग यूज़ करते हैं उसमें भी आता है। एंड इसका मेडिसिन है जैसे कफ, ब्रोंकाइटिस, आस्मा, एलर्जी, स्नीजिंग, स्नोरिंग, ऐसे सारे रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम के लिए हम ये यूज़ कर सकते हैं। एंड ये तो अच्छा है लाइक साइनस पर्सन के लिए, इनका म्यूकस क्लियर करने के लिए, ड्राई कफ एक्सेट्रा निकालने के लिए भी ये अच्छा है। ये तो कफ सिरप जैसा इमीडिएट रिजल्ट नहीं है, इसको टाइम लगेगा बट हमको परमानेंट क्या मिलेगा।